आज हम बात करेंगे साउंड इफेक्ट यानी एसएफएक्स के बारे में। ये फिल्म मेकिंग में क्रिटिकल रोल प्ले करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। साउंड इफेक्ट्स वो साउंड होते हैं जो सीन को इनहेंस करते हैं, जैसे एक्सप्लोजिव का साउंड या फुटस्टेप का साउंड। ये इफेक्ट एक्शन को कॉम्प्लीमेंट करते हैं और सीन को ज्यादा इम्पैक्टफुल बनाते हैं। साउंड डिजाइनर अलग अलग टेक्निक का यूज करके साउंड रिकॉर्ड करते हैं और ये साउंड मूवी की स्टोरी टेलिंग को इनहेंस करता है और ऑडियंस के एक्सपीरियंस को इम्प्रूव करता है। साउंड इफेक्ट बिना विजुअल को इनहेंस किए स्टोरी टेलिंग में एक जान डाल देता है। तो ये था साउंड इफेक्ट का मैजिक। आज का 1 मिनट पूरा हुआ। मैं आपसे कल मिलता हूँ।